टक्कर ले लूगा सारे रल के कहे इसे फसल इसे कीमत के बेचा नहीं डंडी पोटन की डंडी अज मेरा हीरो भगत सिंह का जन्मदिन है ते आवाज मैं सुनती है हवावां च वो कहता हुंदा सी कि मेरे जाने के बाद भी कड़कती रहेगी मेरे विचारों की बिजलियां कते भी किसी कोर्ट के तुसी फरियाद नहीं कर सकोगे क्योंकि डीसी ते एसडीएम दे कोल केस जाऊ और डीसी ते एसडीएम उत्तों निर्देश आऊगा सेंटर दीयां सरकारां दी सुन गए ते बैठियां ने ओ पंजाबीयत नहीं मानदियां पंजाबीयत ते जोड़दी है जोड़दी ओ तोड़दी नहीं ओ वंडदे ने ओ अड अड करके मारदे ने केंद्र सरकार वालों जो खेती आर्डिनेंस बिल पास किए हुए हैं उन्होंने विरोध के नवजोत सिंह सिद्धू तुरी के पेंदे पिंड मणवाला जो कि इन्हों का जद्दी पिंड है उत्थे किसानों का समर्थन करने लिए पहुंचे उन्होंने किसानों के हित में बहुत सारिया गल्लां आखियां उन्होंने कहा कि सरकार को चाहिए है कि पांच पांच पिंडां दे विच कोल्ड स्टोर लावे जिन्हें गोदाम दियां उपरों छत्तां नहीं हन उह छत्तां पावे किसानों के झोने कणक ते होर समान नूं स्टोर करन दी कैपेसिटी वधावे सामने बैठे है वह भी मेरी पग दे एक एक लड़ वर्गे है जे मैं अपनी जड़ सींच दूं और मेरी जड़ है ये मेरी जड़ है मैं इतने टोका किया टोका मैं तौड़ी बेबे मैं तौड़ी के साग मक्की की रोटी खवादी होंगी और मिट्टी के चूल्हे के उत्ते बहना हूं मैं तो सामने रामे की पिंडी फस गई सी पिंडी याद है तुम तो भुल गए हो गए हूँ तो ट्रैक्टर ट्रूक्टर आ गए ये 32-35 साल की गल है रामे की पिंडी फस गई मैं तम पाया कहना चलो खिडारी ਵੱਡਿਆ ਚੱਲ ਚੱਲੀਏ ਬੈਠੀਏ ਬਸ ਸਾਰਿਆਂ ਨੇ ਰਲ ਕੇ ਮੈਂ ਵੀ ਵੋਟਾਂ ਲਾਇਆ ਐਂ ਕਰਕੇ ਅਤੇ ਰਾਮੇ ਦੀ ਐਂ ਕਰਕੇ ਖੜਕ ਦੇਣੇ 8-10 ਬੰਦਿਆਂ ਨੇ ਰਲ ਕੇ ਬੀਡੀ ਕੱਢਤੀ ਅੱਜ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਬੀਡੀ ਫਸੀ ਹੈ ਕਿਸਾਨੀ ਦੀ ਬੀਡੀ ਫਸੀ ਹੈ ਮਿੱਤਰੋ ਅੱਜ ਫਸੀ ਹੈ ਬੀਡੀ ਅੱਜ ਸਾਰਿਆਂ ਨੇ ਰਲ ਕੇ ਕੱਢਣੀ ਹੈ ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਮੈਂ ਨਾਅਰੇ ਦਿੱਤੇ ਆ ਇਹ ਆਪਣੀ ਆਤਮਾ ਦੀ ਅਦਾਲਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਖੜ ਕੇ ਦਿੱਤੇ ਆ ਅਤੇ ਅੱਜ ਮੇਰਾ ਹੀਰੋ ਭਗਤ ਸਿੰਘ ਦਾ ਜਨਮਦਿਨ ਹੈ ਤੇ ਉਹਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਮੈਨੂੰ ਸੁਣਦੀ ਹੈ ਹਵਾਵਾਂ 'ਚ ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਹੁੰਦਾ ਸੀ ਕਿ ਮੇਰੇ ਜਾਣੇ ਕੇ ਬਾਅਦ ਵੀ ਕੜਕਦੀ ਰਹੇਗੀ ਮੇਰੇ ਵਿਚਾਰੋਂ ਕੀ ਬਿਜਲੀਆਂ ਤੇ ਕੀ ਕਹਿੰਦੀਆਂ ਨੇ ਉਹਦੇ ਵਿਚਾਰਾਂ ਦੀਆਂ ਕੜਕਦੀਆਂ ਬਿਜਲੀਆਂ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਆਪਣੇ ਦਮ 'ਤੇ ਜੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਹੋਰਾਂ ਦੇ ਘਨੇੜਿਆਂ 'ਤੇ ਜਨਾਜ਼ਾ ਉੱਠਿਆ ਕਰਦਾ ਜਨਾਜ਼ਾ ਉੱਠਿਆ ਇਹ ਆਵਾਜ਼ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਮੈਨੂੰ ਇਸ ਕਰਕੇ ਮੈਂ ਬਹੁਤ ਕਲੀਅਰ ਹਾਂ ਕਿ ਅੱਜ ਜਿਹੜਾ ਮੈਂ ਸੁਨੇਹਾ ਦਊਂਗਾ 15-20 ਮਿੰਟ ਦਾ ਸੁਨੇਹਾ ਜੇ ਮੈਂ ਇੱਕ ਪਿੰਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਹੀ ਸੁਨੇਹਾ ਦੇ ਗਿਆ ਤੇ ਇਹ ਸਾਰੇ ਪੰਜਾਬ 'ਚ ਜਾਊ ਇੱਥੇ ਸਾਰਾ ਕੁਛ ਖੋ ਲੈਣਗੇ ਔਰ ਇਹ ਕਿਸਾਨ ਨੂੰ ਲੇਬਰਰ ਬਣਾ ਦੇਣਗੇ ਇਹ ਕਿਸਾਨ ਨੂੰ ਲੇਬਰ ਬਣਾ ਦੇਣਗੇ ਇਸ ਕਰਕੇ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਕਿ ਜੇ ਮੰਡੀਆਂ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਖਤਮ ਕਰਤੀਆਂ ਆਪਣਾ ਅਸਤਿਤਵ ਖਤਮ ਹੋਜੂ ਆਪਣਾ ਵਜੂਦ ਖਤਮ ਹੋਜੂ ਔਰ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਵੀ ਯਾਦ ਰੱਖਿਓ ਕਿ ਜੇ ਤੁਹਾਡਾ ਰੌਲਾ ਪੈ ਗਿਆ ਵੱਡੇ ਪੂੰਜੀਪਤੀ ਨਾਲ ਛੋਟਾ ਕਿਸਾਨ ਉਹਦੇ ਕੋਲ ਕਿਹੜੇ ਵਕੀਲ ਨੇ ਜਦੋਂ ਕੰਟਰੈਕਟ ਸਾਈਨ ਹੋਊ ਉਹਨੂੰ ਕੀ ਪਤਾ ਵੀ ਕਿਹੜੀ ਕੁੰਡੀ ਕਿੱਥੇ ਪਈ ਹੈ ਤੁਸੀਂ ਕਿਤੇ ਵੀ ਕਿਸੇ ਕੋਰਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਸੀਂ ਫਰਿਆਦ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕੋਗੇ ਕਿਉਂਕਿ ਡੀਸੀ ਤੇ ਐਸਡੀਐਮ ਦੇ ਕੋਲ ਕੇਸ ਜਾਊ ਔਰ ਡੀਸੀ ਤੇ ਐਸਡੀਐਮ ਉੱਤੋਂ ਨਿਰਦੇਸ਼ ਆਊਗਾ ਸੈਂਟਰ ਦੀਆਂ ਸਰਕਾਰਾਂ ਦੀ ਸੁਣ ਕੇ ਤੁਹਾਡੇ ਜਿਹੜੇ ਚੁਣੇ ਹੋਏ ਨੁਮਾਇੰਦੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਨਕਾਰਾ ਕਰਕੇ ਰੱਖ ਦੇਣਗੇ ਦਰਸ਼ਨੀ ਘੋੜੇ ਬਣਾ ਕੇ ਰੱਖ ਦੇਣਗੇ ਇੱਕ ਬੰਦੇ ਦੀ ਤੁਹਾਡੇ ਚੁਣੇ ਬੰਦਿਆਂ ਦੀ ਇੱਕ ਬੰਦੇ ਦੀ ਚੱਲਣੀ ਨਹੀਂ ਖਤਮ ਕਰ ਦੇਣਗੇ ਪੰਜਾਬੀਅਤ ਦੇ ਬੋਰਡ ਨੂੰ ਕੱਟ ਦੇਣਗੇ ਸਾਡੀ ਜੜ ਨੂੰ ਵੱਢ ਦੇਣਗੇ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਦੀਵਕ ਲਾ ਦੇਣਗੇ ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਨੂੰ ਯਾਦ ਰੱਖੋ ਜੇ ਬੋਰਡ ਵੀ ਹੋਇਆ ਉਹਨੂੰ ਵੀ ਢਾ ਦੇਣਗੇ ਵੰਡ ਦੇਣਗੇ ਜਿਹੜੀਆਂ ਸਰਕਾਰਾਂ ਉੱਤੇ ਬੈਠੀਆਂ ਨੇ ਉਹ ਪੰਜਾਬੀਅਤ ਨਹੀਂ ਮੰਨਦੀਆਂ ਪੰਜਾਬੀਅਤ ਤੇ ਜੋੜਦੀ ਹੈ ਜੋੜਦੀ ਉਹ ਤੋੜਦੇ ਨੇ ਉਹ ਵੰਡਦੇ ਨੇ ਉਹ ਅੱਡ ਅੱਡ ਕਰਕੇ ਮਾਰਦੇ ਨੇ ਉਹ ਡਿਵਾਈਡ ਐਂਡ ਰੂਲ ਕਰਕੇ ਮਾਰਦੇ ਨੇ ਇਸ ਕਰਕੇ ਨਵਜੋਤ ਸਿੰਘ ਸਿੱਧੂ ਇੱਥੇ ਆਇਆ ਕਿ ਕਿਸਾਨੀ ਮਰ ਨਹੀਂ ਦੇਣੀ ਆਖਰੀ ਦਮ ਤੱਕ ਲੜਨਾ ਅਖੀਰ ਤੱਕ ਲੜਨਾ ਆਪਦੀ ਪੱਗ ਦੇ ਖਾਤਰ ਲੜਨਾ ਅੱਜ ਆਟਾ ਦਾਲ ਸਕੀਮ ਜਿਹੜੀ ਆਪਣੀ ਚੱਲਦੀ ਹੈ ਉਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਸੈਂਕੜਿਆਂ ਹੀ ਕਰੋੜਾਂ ਦੀਆਂ ਦਾਲਾਂ ਅਸੀਂ ਬਾਹਰੋਂ ਲਿਆਉਂਦੇ ਹਾਂ ਸੈਂਕੜਿਆਂ ਹੀ ਕਰੋੜਾਂ ਦੀਆਂ ਕਿ ਪੰਜਾਬੀਆਂ ਦੇ ਇਹ ਦਿਨ ਆ ਗਏ ਕਿ ਸਰਕਾਰਾਂ ਬਾਹਰੋਂ ਦਾਲਾਂ ਇੰਪੋਰਟ ਕਰ ਰਹੀਆਂ ਨੇ
जो पंजाब खांदा है वो इत्थे उगांदा है, दसो की जो पंजाब खांदा है वो इत्थे उगांदा है? नहीं। इसे करके मैं कहना कि अज वक्त है, किसान बड़ा सियाना है, किसान ने झोना ते कणक क्यों उगाई? बहुत सियाना है, साडा माण है, साडी शान है। सियाणा किवें सियाणा? क्योंकि उहदे ते MSP मिलती सी। झोना इस करके लाउंदा किसान, जिन्हें तुम देखो बड़े बड़े स्कॉलर, जिन्हें तुम देखो बड़े बड़े प्रोफेसर, वो की कहते हैं डायवर्सीफिकेशन करो जी, आ ला लो जी, आ ला लो जी। कितों लाऊ जो MSP तो दिंदी नहीं सरकार, जिन्होंने MSP दिंदी है वो लाउंदा है, उन्होंने भी तोड़ देंगे है। 10 बंदे इकट्ठे करके कहते इन चुका स्टोरेज है नहीं। तुम दसो सरकार 5-5 पिंड कोल्ड स्टोर लावे, कोल्ड स्टोरेज किसान जिन्हें गोदामों दियाँ उत्तों छत्त है नहीं, उन्होंने छत्ता पावे किसान दे झोने कणक नूं कड़ा भी समान है उन्होंने उत्थे स्टोर करन दी कपैसिटी देवे। ते वेखो लगदा कि झंडे च डंडा ते तंबू च बंबू। उन्होंने किसानों नूं समझाउंदे होए कहा कि अपनी फसल का पूरी तरह मुल तुसी लै सकदे हो। उन्होंने यह भी कहा कि जेकर पंजाब की सरकार किसानों की सपोर्ट करे तो किहड़ा अंडानी अंबानी इत्थे टक्कर लै सकदा है। सारे रल के कह कि इस फसल नूं असीं इसे कीमत ते वेचांगे। यार ये तो उन्हें करता, वो भाई तुसी अज हल दे रहे हो, मैं उन्हें हलों के लिए आया, मैं थोनों अज दस रहा कि अपनी फसल का तुसी पूरा मुल लै सकते हो। किदां? जे कोआपरेटिव बना, अमूल वाले ने कोआपरेटिव बनाया, अमूल वाले ने कोआपरेटिव बनाया, जिहड़ा 1 लीटर दुध बेचता है ते जिहड़ा 2000 लीटर दुध बेचता बराबर पैसे चुकते, बराबर पैसे चुकते, उसे एको बंदा बराबर है, चाहे 2000 लीटर बेचे चाहे 1 लीटर बेचे। तो जे पंजाब का किसान इकट्ठा हो जाए, तो जे पंजाब दी सारियां यूनियनां इकट्ठियां हो जाए, तो पंजाब की सरकार दे कि थोड़ी सपोर्ट करांगे, तो कि अंबानी अडानी इतने टक्कर ले लूगा भी सारे रल के कहने इसे फसल में इसे कीमत पर बेचोंगे नहीं, डंडी पो डंडी डंडी चलो इतों चलो। तो मैं तुम्हें गरंटी कहना कि सारे ना लेट के मैं कह दिए कितों असी आपका गुजारा नहीं करांगे जे असी ब्योतबंदी नाल ना चले। उचित समय के उत्ते आरंभ की हुई नीतियां फलदायी सिद्ध होंदियां ने, और मैं थोनों अज फिर वार्निंग दे रहा, जे कोआपरेटिव ना बनाए सरकार ने थोड़ी मत ना की तो अंबानी अडानी का राज आजू। कि मैं थोड़ी भाषा थोड़ा समझा चाहना, 10 एकड़ वाले किसान वास्ते फसल का रेट अलग हो, 50 एकड़ वास्ते अड हो, तो 2 एकड़ वो रेट फसल का अड हो। ऐदा मारनगे कला कला करके मारनगे, जिमें अंग्रेजा ने मारे से ना, पाड़ पाड़ के मारने से, पंजाबीयत नूं खोरा ला ला मारे सी, इदा सारे इकट्ठे आ, पंजाब ना हिंदू ना मुसलमान, पंजाब जीवे अपने गुरां दे नाल। संगरूर तो कीर्तिपाल दी रिपोर्ट, सांझा TV।